बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल एग्री एंड लाइफस्टॉक इन्फो। आज की इस वीडियो में मैं आपको बकरियों गोट फार्मिंग के बारे में बताऊंगा, बकरियों के बारे में कि जो गर्मियों में बकरियों को कौन सी ऐसी खुराक देनी चाहिए या कौन सी ऐसी चीज़ डालनी चाहिए जिसकी वजह से इनकी सेहत जो है वो ठीक रहे और गर्मी भी फील ना करें। तो इसके अलावा जो जो छोटे बच्चे होते हैं इनको क्या करना चाहिए, कौन सी खुराक देनी चाहिए, या फिर पानी वगैरह जो है या खुराक के साथ कौन सी ऐसे ज़्यादा डालने चाहिए जिसकी वजह से ये जो पानी भी ज़्यादा पिएँ, क्योंकि गर्मी में जितना ज़्यादा पानी पिएंगे उतना ज़्यादा बेनिफिट होगा। तो पानी शौक़ से पिएँ, ज़्यादा पिएँ, जिससे क्या होगा कि ये शाम को खुराक थोड़ी से भी ये अपना वो फुलफ़िल हो जाएंगी और शाम को पानी अच्छा पी के इनकी डाइट प्लान मैदा वगैरह जो है वो फ्रेश रहेगा। और पानी के साथ साथ पानी का बेनिफिट ये है कि गर्मियों में जैसे इंसानों का होता है कि खुराक थोड़ी, डाइट थोड़ी, फीड थोड़ी होती है, खाती हैं जानवर भी, तो पानी ज़्यादा पीने से जो है वो फ्रेश रहते हैं। क्योंकि गर्मियों में पानी वैसे तो जानवर पीते ही हैं ज़्यादा, लेकिन नॉर्मल पानी अगर हम यूज़ करें तो उसका इतना बेनिफिट नहीं होता जितना इस पानी का होता है। इसमें क्या किया जाता है गर्मियों में ऐसा कि ये जो बकरियां जो है अपने शौक़ से तकरीबन अपनी जो नॉर्मल फीड, नॉर्मल जो कंडीशन है उससे भी ज़्यादा पी लेती हैं, और जो है वो जो किसे कहते हैं राजगी हैं पंजाबी में, जो है वो फुल फिल हो गई हैं, उसे कहते हैं भी वो जो अपनी डाइट है वो कंप्लीट कर लेती हैं। पहले जो है हम इनको यूज़ करते हैं, जो है सुबह के टाइम हे करते हैं यूज़। हे के बाद जो है इनको तकरीबन पहले फुल हे खाने देते हैं, उसके बाद जो है इनको पानी पिलाया जाता है। शाम के टाइम भी कुछ जो है इनमें से चराई पे होके आती हैं, लेकिन जो बकरियां क्रॉस हो चुकी हैं, क्योंकि गंदम का सीज़न ऑफ होता है तो गंदम के जो सिट्टे वगैरह या दाने वगैरह खाती हैं, तो उनको जो बेहतर है कि उनको चराई पे ना भेजा जाए। तो चराई पे नहीं जाती तो इन्हें जो है वो शाम के टाइम लूसन वगैरह डालते हैं, क्योंकि बरसीम को ख़त्म हो जाता है इस मंथ में आके, तो लूसन डालते हैं। इससे मेन जो बताना चाह रहा हूँ, जो मेन चीज़ है वो ये है, ये गर्मियों में हम तकरीबन यूज़ करते हैं डेली बेस पे, सुबह के टाइम नहीं, शाम के टाइम। शाम के टाइम दिन को धूप वगैरह लग जाती है, तो शाम के टाइम जौ का आटा, जिसे हम सत्तू जैसे कहते हैं पीते, जौ का आटा और थोड़ी सी शक्कर या गुड़ ले सकते हैं आप, उसका जो गुड़ का शरबत थोड़ा सा बना लें और तकरीबन एक मुट्ठी जो है वो जौ का आटा है इस बड़े टब में डाल दें। तो स्टार्ट पे आपने देखा ही होगा कि कितने शौक़ से ये सारी पी रही हैं। तो तकरीबन ये सारी अभी अच्छे से पानी पी के, थोड़ी सी डाइट वगैरह लूसन ही डाला हुआ, थोड़ा सा खा के, तो उसके बाद ये जो है वो बैठ जाएंगी सारी, जो है रिलैक्स हो जाएंगी। तो इससे क्या होगा कि पेशाब वगैरह बंद होने का या इस तरह के मसले जो है मसाइल आते हैं ज़्यादा गर्मी, ज़्यादा स्ट्रेस की वजह से, उससे भी जानवर बचेंगे, जानवर की बॉडी ठंडी रहेगी। और ये छोटे जहाँ आप देख सकते हैं, ये भी ना अपनी खुराक से ज़्यादा, अपनी लिमिट से ज़्यादा पी लेते हैं। ये भी सिर्फ इसी वजह से जौ वगैरह इसके अंदर के हम कैसी नमक वगैरह या सोडा वगैरह थोड़ा सा डाल देते हैं, जिसकी वजह से इनको फारे वगैरह का मसला ना बने। लेकिन उसका इतना ज़्यादा मसला बनता भी नहीं है, क्यों वो सब्ज़ पट्ठे वगैरह हों या ऐसी चीज़ हो तो उससे बनता है, इससे ज़्यादा इतना मसला नहीं बनता। थोड़ा सा नमक डाल देते हैं, शाम का टाइम होता है, उसके बाद तकरीबन थोड़ा बहुत चलती फिरती हैं, थोड़े बहुत अभी पट्ठे जो है चारा खाएंगी, तो उसके बाद ये सुकून से रिलैक्स होकर बैठ जाएंगी। कुर्बानी के जानवर जो हैं वो बच्चे वगैरह, उनको भी यही खुराक, यही जो है वो डाइट प्लान दिया जाता है कि सुबह के टाइम हेल दी जाती है, उसके बाद जो है शाम के टाइम मेन चीज़ ये डाली जाती है पानी। और जो कुर्बानी वाले लेले वगैरह होते हैं उनको तो बेसन का पानी भी पिलाते हैं कि उससे भी जो है वो उनकी ग्रोथ होती है, कुछ चना होता है उसका बेसन जो है चने से तैयार होता है। तो बाकी आपको कोई भी और मज़ीद मालूमात लाइफ स्टॉक के बारे में चाहिए हो, बकरियों के बारे में चाहिए हो, फसल के बारे में चाहिए हो, तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। थैंक यू।